सब्सक्राइब करें हमारे YouTube चैनल को और बेल के आइकन को दबाना मत भूलें। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं बलगमी खांसी के बारे में। तो पूरी जानकारी के लिए आखिर तक देखें इस वीडियो को। नमस्कार दोस्तों, ग्लेडू न्यूज़ के चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बहुत ही सरल और आसान उपाय बताने जा रहा हूं जिनका प्रयोग करने के बाद आप अपनी खांसी को दूर कर सकते हैं। अदरक का रस और शहद बराबर मात्रा में मिलाकर दोनों एक एक चम्मच की मात्रा में मिक्स करें और मिक्स करने के बाद मामूली सा हल्का सा गर्म करने के बाद दिन में 3 से 4 बार चाटें। इससे आपकी कुछ ही दिनों में आपकी खांसी में लाभ होने लगेगा और आपका सारा बलगम बाहर निकलने लगेगा। अगर ये प्रयोग आप बच्चों पे करना चाहते हैं तो 1 से 2 उंगली में जितना आ सके उतना ही आप बच्चों को चटाएं। इस नुस्खे का प्रयोग करने से बहुत जल्दी आपकी खांसी दूर हो जाएगी। और इसी के साथ जिन लोगों को दमा या ब्रोंकाइटिस या बूद बहुत कम लगती है या जिन लोगों का गला बैठा हुआ है तो उन लोगों के लिए भी ये औषधि बहुत ही लाभदायक है। और इसी के साथ आपको दही, केला, बर्फ, चावल, ठंडे और तले पदार्थों का सेवन बंद करना पड़ेगा। तो आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर आपका कोई सवाल या कोई फीडबैक हो तो हमें नीचे कमेंट करें। अपनी सेहत का ख्याल रखें। टेक केयर, बाय बाय।